हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, अगर रेफ्रिजरेटर का जो कंप्रेसर है वार वार कट की आवाज़ आती है, कट की जो साउंड होता है वो आती है वार वार आवाज़, या फिर कंप्रेसर जो है बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं चलता और हीटअप होके बंद हो जाता है, तो क्या फ़ॉल्ट होता है और अगर आपके सामने भी ये फॉल्ट आ रहा है तब आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको चेकआउट करना है उसके पास जो कंप्रेसर होता है उसी के साइज़ का वहाँ पे OLP लगा होना चाहिए। अगर 1 एम्पेयर का वहाँ पे OLP लगा है, या फिर आपका जो रेफ्रिजरेटर है वो 350 लीटर में, या फिर 300 लीटर में, या फिर 200 लीटर में, तो उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पे OLP लगा होना चाहिए। अगर OLP ज़्यादा पावर का होगा और कंप्रेसर जो होगा आपका कम पावर का होगा, तो वहाँ पे क्या होगा, आपका जो कंप्रेसर है लंबे टाइम तक चलेगा और वहाँ पे क्या है हीटअप होके बंद हो जाएगा। ठीक है, तो इससे क्या है कंप्रेसर की वाइंडिंग ख़राब होने के भी चांसेस रहते हैं। या फिर कंप्रेसर जो है आपका 2 एम्पेयर का है और आपने OLP वहाँ पे 1 एम्पेयर का लगाया, तो इससे क्या होगा, आपका जो कंप्रेसर है बार बार कट होगा। वहाँ पे क्या होगा, एक OLP जो होता है OLP के अंदर एक स्प्रिंग होता है, वो क्या है हीट को सेंस करता है। कंप्रेसर जब रनिंग कंडीशन में होता है तो वहाँ पे क्या होता है, हीट पड़ता है। फिर जो हीट पड़ता है, अगर आपका OLP कम पावर का लगा होगा तो वहाँ पे जल्दी कट हो जाएगा और आपका कंप्रेसर बंद हो जाएगा। तो आपका जो कंप्रेसर है बार बार बंद होगा। फिर उसके बाद जो कूलिंग होना चाहिए वो कूलिंग प्रॉपर तरीके से नहीं होगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जहाँ पे जो कंप्रेसर है, जिस साइज़ का कंप्रेसर उसी साइज़ का आपका OLP लगा होना चाहिए। ठीक है, अगर कंप्रेसर 2 एम्पेयर का है तो वहाँ पे 2-2.5 एम्पेयर का आपका OLP लगा होना चाहिए। अगर 1 एम्पेयर का है तो वहाँ पे 1 एम्पेयर का OLP वहाँ पे लगा होना चाहिए, क्योंकि OLP जो होता है वो वहाँ पे हीटिंग को सेंस करता है, हीट को सेंस करता है। उसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, वो रेड पड़ जाता है और फिर वो हीट को जब सेंस करता है फिर जो कंप्रेसर की जो पावर होती है वो कट कर देता है। ठीक है, तो अगर कम पावर का लगा हो तो बार बार कट होके बंद होगा, आपका कंप्रेसर जो है ट्रिप होके बंद हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि अगर कभी भी कंप्रेसर बार बार ट्रिप हो रहा है तो आपको OLP को चेकआउट कर लेना है कि वहाँ पे उसके साइज़ के अकॉर्डिंग लगा, तब भी इसमें आवाज़ आती है। ठीक है, या फिर बहुत ज़्यादा हाई एम्पेयर ले रहा है तब भी ये आवाज़ करेगा और बहुत ज़्यादा आवाज़ करके ये ट्रिप होके बंद हो जाएगा। ठीक, और एक चीज़ का आप ध्यान रखें, अगर इसमें रेफ्रिजरेंट बहुत ज़्यादा ओवर होगी, जैसे कि R134 है या फिर R600A रेफ्रिजरेंट है, ठीक है, 2 ही गैस का यूज़ होता है अब जो हो रहा है। ठीक, तो उसमें क्या है, अगर रेफ्रिजरेंट बहुत ज़्यादा होगी तब भी हाई एम्पेयर लेगा और ये आवाज़ करेगा और झिंझिना के एकदम बंद हो जाता है। ठीक, ये मतलब जो होते हैं आवाज़ करने के होते हैं कि आवाज़ बहुत ज़्यादा हो रही है कंप्रेसर में, तो आप क्या है गैस को चेकआउट कर लें। प्लस आप इसमें पानी अगर होगा तब भी ये आवाज़ करेगा, क्योंकि पानी अगर आ जाता है उस समय जब हम गैस इसमें चार्ज करते हैं, अगर हम उसको अच्छे से प्लेस नहीं करें या फिर वैक्यूम नहीं करें, वैक्यूम प्रॉपर तरीके से कर लेंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये मोस्टली जब होता है कि अगर बारिश का मौसम होता है तब उस समय दिक्कत आ जाती है, क्योंकि वहाँ पे वैक्यूम अगर नहीं करते हैं तब मतलब मॉइस्चर वगैरह पानी वगैरह या फिर चला जाता है, तब ये दिक्कत आती है। या फिर लीक होता है रेफ्रिजरेंट, कहीं से लीक है, फॉर एग्जांपल ड्रेयर से लीक है या फिर यहाँ से कहीं से लीक है पाइप, तो उस समय क्या होता है, अगर कस्टमर को नहीं पता होता है कि हमारा फ्रिज जो है कूलिंग नहीं कर रहा है, मगर वो उस समय में चलाते हैं। ठीक है, तो वहां से क्या होता है, एयर को मतलब सक करता है, एयर के साथ भी मतलब पानी जाता है। ठीक है, पानी जाता है, इस वजह से वहां पे पानी हो जाता है, तो इस वजह से ये साउंड करता है। और प्लस जो हाई वाले जो ओल्ड वाले जो कंप्रेसर होते हैं, जो हाई पावर वाले होते हैं, उनमें क्या होता है वो मतलब कुछ नॉर्मली वैसे भी आवाज़ ज़्यादा होती है, क्योंकि आज के जो रेफ्रिजरेटर होते हैं वो साइलेंट होते हैं, उनके कंप्रेसर ज़्यादा इतना मतलब आवाज़ नहीं करते हैं। अगर एम्पेयर बहुत ज़्यादा ले रहा है तब आप उस कंडीशन में देख लें कि यहाँ पे कंप्रेसर तो शॉर्ट नहीं है। एक चीज को आप और ध्यान रखें, कभी कभी क्या होता है कंप्रेसर अगर शॉर्ट होता है तो एकदम बहुत ज्यादा आवाज करता है, इसका भी आप ध्यान रखें, और वो कट भी हो जाता है, बहुत जल्दी ट्रिप हो जाता है। तो ये सारी चीज आप स्टेप बाय स्टेप चेक कर लें, और अगर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तब आप उसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, जो मैंने आपको डिटेल से अभी समझाया है। ठीक है, इसी तरीके से आपको चेकआउट करना है। तो आप जो क्या क्या ओवरलोड है उसको भी आप देख लें कि उसी के साइज के अकॉर्डिंग लगाएं। ठीक है, अगर आपने क्या किया है, जैसे कंप्रेसर 1 एम्पेयर ले रहा है, ठीक है, और वहां पे आप जो ओवरलोड है वो 3 एम्पेयर का या 2.5 एम्पेयर 2 एम्पेयर का लगा देंगे, तो वहां पे क्या होगा, कंप्रेसर आपका कंटिन्यू चलता रहेगा, उससे भी क्या होगा आवाज करेगा, साउंड करेगा, क्योंकि उसका जो LP लगा होगा वो बहुत ज्यादा पावर का लगा होगा, कंप्रेसर इतने पावर का नहीं होता है। तो आपको उसी के साइज के अकॉर्डिंग लगाना है, जो जिस साइज का कंप्रेसर है उसी के अकॉर्डिंग लगाना है। अगर वहां पे जो कंप्रेसर है 1 एम्पेयर ले रहा है, ठीक है, 1 एम्पेयर का आपको ओवरलोड लगाना है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर कंप्रेसर जैसे कि फॉर एग्जांपल कहीं से पाइप पंच है, ठीक है, यहाँ से पाइप पंच है, तब भी बहुत ज्यादा एम्पेयर लगेगा, क्योंकि गैस का सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से नहीं होगा, ये दिक्कत आएगी। ठीक है, तो आपको पाइप वगैरह को चेक कर लेना है,
तो वो चीज़ चेक कर लें। और कहीं से अगर चोकिंग प्रॉब्लम होगी तब भी ये दिक्कत आएगी, तो चोकिंग प्रॉब्लम है उसको भी आपको चेक कर लेना है, ठीक है। अगर चोक कहीं से होगा तब भी गैस का सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हुआ, कंप्रेसर हीटअप होकर बंद हो जाएगा। तो ये सारे रीजन होते हैं कंप्रेसर ट्रिप होने के, और कंप्रेसर बहुत जल्दी कट हो जाता है ये चीज़, या फिर कंप्रेसर बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो मैंने जो बताया आपको वो आप स्टेप बाय स्टेप ऐसे चेक करेंगे, आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।